अलो फ्रेंड्स मैं हूँ पंकच पंजवानी and आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके ब्राउजर में कई सारे टेब आपने ओपन करके रखे हैं और बाय मिस्टेक अगर आपका जो ब्राउजर है वो क्लोज हो जाता है जैसे आपने गलती से यहां पे क्लोज के बटन पे क्लिक कर दिया ठीक है तो कैसे आप अपने टेब को जो भी आपने टेब ओपन करके रखे थे कैसे आप उनको रिकावर कर सकते हो ठीक है अभी मैंने आपको गूगल क्रॉम क्लोज करके दिखाया ठीक है इसके अलावा मेरा यहां पर आवास्त का भी एक ब्राउज पर पंजवानी टूटोरियल गूगल का यह माइक्रसोफ बिंग का मेंने पेज ओपन करके रखा है तो सब्सकों इसको में क्लोज कर देता हूँ अवास्त को भी में क्लोस कर देता हूँ यहां पर ही मैंने तीन टेब ओपन करके रखे थे तो किसी भी ब्राउजर में अगर आपका by mistake आपने close कर दिया या फिर आपका system जो है shutdown हो गया किसी reason से crash होके shutdown हो गया electricity आपकी चले गई उसकी वज़े से हो गया तो कैसे आप उन tape को recover कर सकते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ किसी भी tape में आप किसी भी browser में आप क्या करो ठीक है जो shortcut मैं आपको पताऊंगा वो सभी browser में यहां पर work कर रहा है ठीक है जैसे मैंने अवास्त का यह browser इसको open कर लिया तो मुझे recover करना है तो मुझे press करना पड़ेगा CTRL SHIFT और T तो मैं प्रेस करूंगा CTRL SHIFT और T तो आप देखो जो भी मेरे tape थे वो सारे यहां पर recover हो गए similarly Microsoft Edge में भी work करेगा and अगर मैं Chrome open करूं तो वहां पर भी यह work करेगा हाला कि Chrome में हमें एक और option दिया रहता है हम shortcut भी यूज़ कर सकते हो यहां पर भी आपको option दिया रहता है आप यह तीन dots पर जाओगे तो उसके बाद अगर आप history पर जाओगे तो यहां पर आपको option मिलेगा recently closed तो यह दिया है four tape six tape तो यह four tape पर में जाओँगा यहां पर लिखा है restore window तो restore विंडो पर क्लिक किया तो यह सारे टेप आ गया है तो यह तरीका भी है और आप shortcut भी यूज़ कर सकते हो control shift and T okay similarly age में भी अगर मैं open करूंगा तो वहां पर भी यह work कर रहा है तो किसी भी tape में आप control किसी भी browser में अगर आपका जो है loss हो जाते है टेप आपकी ब्राउजर आपका बंद हो जाता है तो आप control shift and T के थुरू वापिस recover कर सकते हो thanks for watching